तो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी लोगों का एक मेरे प्यारे से मिनी व्लॉग में। तो आज हम ऐसे ही वेले बैठे थे, इसलिए हमारे फादर साहब ने बोल दिया जाओ गायों के लिए चारा इकट्ठा करके लेके आ। इसलिए मैं बोरा डाल के सर पे निकल पड़ा चारा इकट्ठा करने के लिए। मैंने फटाफट से चलाई दांती और फुर्ती से चारा गायों के लिए इकट्ठा कर लिया। फिर मैंने एक चारा डालने के लिए बोरा लाया था साथ में, उसमें डाला और अपनी ढाणी की तरफ निकल पड़ा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक, फॉलो, शेयर सब